हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल डॉक्टर पुनीता सुजोग एक्यूप्रेशर। आज हम ड्राई कफ के बारे में बात करेंगे, टाइप्स ऑफ कफ के बारे में। नॉट ओनली ड्राई या वेट कफ, कफ के बारे में बात करेंगे। कफ टू टाइप्स का होता है, एक ड्राई और एक वेट। ड्राई कफ हम किसे कहते हैं? जिसमें सूखी खांसी आती है। और वेट कफ में म्यूकस होता है, बलगम आनी स्टार्ट हो जाती है, तो जिसे हम वेट कफ बोलते हैं। तो आज इसका ट्रीटमेंट मैं आपसे सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट एक्यूप्रेशर के थ्रू आपको बताऊंगी। उसके लिए हमें क्या करना है, जो पहले मैं ये एक्सप्लेन करती हूँ कि ड्राई कफ क्यों होता है। जो ड्राई कफ होता है वो किसी टाइप की एलर्जी या पॉल्यूशन के थ्रू होता है। अगर डस्ट एलर्जी है, किसी को डस्ट से है या किसी को क्लोथ से है, जो काफ़ी जैसे सीजन आने के ऊपर हम बेड में रख देते हैं या अलमीरा में रख देते हैं, जब उनको दोबारा हम निकालते हैं तो उसकी स्मेल से कईयों को स्नेजिंग आनी स्टार्ट हो जाती है या गला खराब होके कफ आना स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो है पॉल्यूशन या एलर्जी का ड्राई कफ का ट्रीटमेंट पहले मैं आपको बताने जा रही हूँ। उसके लिए हमने क्या करना है कि जैसे ये हमारा हैंड है, लेफ्ट हैंड में सबसे पहले हमने ट्रीटमेंट देना है। जैसे ये हमारा हैंड है, इसमें हमने इंडेक्स फिंगर है, ये इंडेक्स फिंगर का फर्स्ट जॉइंट इसके ऊपर मैंने मार्क किया हुआ है, विजिबल होगा आपको। तो इसके ऊपर एक ब्लैक डॉट लगाना है। उसके बाद प्रोब से, मैं प्रोब के थ्रू आपको ट्रीटमेंट बता रही हूँ, बट आपके पास कोई पेंसिल होगी या कोई पेन होगा, आप उसके थ्रू भी इसको स्टिमुलेट कर सकते हैं। पॉइंट को प्रेस करना है और छोड़ना है, ऐसे रिलीज करना है आपने इसको 2-3 टाइम्स। इसको ऐसे करिए या हल्की सी इस पे मसाज दीजिए, मीन्स स्टिमुलेट करना है आपने। उसके बाद यहाँ पे एक वाइट ब्योल मैग्नेट ले लीजिए। आप घर में सीड भी लगा सकते हैं। अगर आपने ब्योल मैग्नेट्स लेने हैं तो आप मेरी ईमेल आईडी पे मुझसे कांटेक्ट करके भी मंगवा सकते हैं। तो जो वाइट पोर्शन है, इसको अपनी स्किन के ऊपर आप टच कर देंगे, जो विजिबल आपको बाहर से येलो होगा। इसी तरह से अब हम वेट कफ का ट्रीटमेंट करते हैं। ये जो पॉइंट मैंने आपको बताया है एक्यूप्रेशर सुजोग एक्यूप्रेशर का लगा के, ये पॉइंट का नेम है LU10। और ये लेफ्ट और राइट दोनों हैंड में ट्रीटमेंट करना है कुछ डेज तक, बाइलेटरल है ये पॉइंट। ऐसे ही दूसरा पॉइंट है म्यूकस वाला, जो वेट फीवर का मैं आपको वेट कफ का बताने जा रही हूँ ट्रीटमेंट। उसमें क्या करना है आपने, वो क्यों होता है मेनली, जैसे किसी को वायरल फीवर आ रहा है और जनरल फीवर या कोई भी सीजनल फीवर है, या जैसे सीजन चेंज होने के कारण जो प्रॉब्लम्स आती हैं, तो जो होने लग जाता है वो होता है कि कफ में म्यूकस आना स्टार्ट हो जाता है, मीन्स कि बलगम आनी स्टार्ट हो जाती है। तो उसके लिए हमने क्या करना है, वो भी इंडेक्स फिंगर, सेकंड जॉइंट। अगर आप नीचे से जाएंगे तो आपको ये सेकंड जॉइंट है, थंब की साइड से अगर आप जाएंगे तो ये सेकंड जॉइंट है। तो इसके ऊपर भी आपने वाइट वाला पार्ट जो है हमारे मैग्नेट का, वो पेपर टेप के थ्रू अप्लाई कर देना है। इसको अगर आप नाइट में अप्लाई कर लें 8 to 10 आवर्स के लिए तो वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया है। अगर आप इस पॉइंट को नाइट में अप्लाई कर लेते हैं और सो जाते हैं तो कोई डिफिकल्टी नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट का नेम चेंज हो गया। यहाँ पे नेम आ जाएगा LU5, वहां पे था LU10। इट मीन्स कि ये लंग मेरिडियन का ही पॉइंट है, लेकिन जो है पॉइंट चेंज है। ये दोनों हैंड्स में, बट है ये दोनों हैंड्स में ट्रीटमेंट आपने करना है। ये भी बायलेटरल है, लेफ्ट और राइट दोनों हैंड्स में करना है। और इसको लगाने से पहले, जैसे मैंने पहले आपको बताया है कि इस पॉइंट को भी प्रेशर देना है किसी चीज के थ्रू। मैंने प्रोब के थ्रू आपको प्रेशर देके मैं बता रही हूँ। तो इसको ऐसे ही प्रेशर देना है और आपने दबाना और छोड़ना है, स्टिमुलेट करना है इस पॉइंट को भी एटलीस्ट 1-2 मिनट तक। उसके बाद आप मैग्नेट या सीड अप्लाई करेंगे। अगर ब्योल मैग्नेट आप अप्लाई कर लेते हैं तो बहुत जल्दी आपको रिजल्ट आएगा, बट कुछ डेज तक आपको ये ट्रीटमेंट कंटिन्यू करना पड़ेगा। ये सुजोग एक्यूप्रेशर का पॉइंट है जो मैंने आपको बताया है।
कुछ डेज तक 10-15 डेज तक इसको कंटिन्यू करिए। अगर किसी को बार बार ये कफ की प्रॉब्लम रहती है तो वो सॉल्व होने लग जाएगी। अगर काफी लॉन्ग टाइम से हो रही है, अगर किसी को एवरी 1 मंथ के बाद, 15 डेज के बाद, 2-3 मंथ्स के बाद रिपीट हो रही है, तो इस ट्रीटमेंट को करने में थोड़ा टाइम लगेगा, काफी टाइम तक, मे बी कि 1 मंथ, 1.5 मंथ इसको रेगुलर करना पड़ेगा। बट अगर सीजनल हो रहा है, आपको ड्राई या वेट कफ है, वायरल इन्फेक्शन से हो रहा है, तो आप 10-15 डेज, 20 डेज तक इसको यूज करिए, तो आप काफी ठीक हो जाएंगे। रिजल्ट आपको फर्स्ट डे, सेकेंड डे में ही आना स्टार्ट हो जाता है, बट कंटिन्यू करना पड़ता है, क्योंकि जैसे हम मेडिसिन लेते हैं, मेडिसिन को भी थोड़ा टाइम कंटिन्यू करते हैं तो रिलीफ होता है। ऐसे इस ट्रीटमेंट को विदाउट मेडिसिन अगर हम थोड़े डेज कंटिन्यू करेंगे तो हमें डेफिनेटली रिलीफ आता है। और जो आपको रिजल्ट आएगा, आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक यू।